मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल बटन दबाएं ताकि मेरी वीडियो आप तक जल्दी पहुंच सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, क्या हाल है? आप सब खैरियत से हैं? मैं भी खैरियत से हूँ। आज बच्चों मज़ेदार सी मैं बंद गोभी की रेसिपी बना रही हूँ। ये अशिया ये है बच्चों, बंद गोभी बच्चों 2 कप और आधा कप गाजर, आधा कप मैदा बच्चों, ये फ्राई के लिए तेल बच्चों, ये बेटा ग्रीन प्याज और लहसुन और शिमला मिर्च और प्याज बच्चों, हरे प्याज, काली मिर्च, रेड मिर्च, कच्ची मिर्च और नमक बच्चों आधा चम्मच और लहसुन और पानी, तो सोया सॉस बच्चों, सिरका और कॉर्नफ्लावर हस्बे ज़रूरत, चिली सॉस बच्चों हस्बे ज़रूरत। बनाने का तरीका ये बच्चों, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गोभी डाली, गाजर बच्चों, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, गाजर, ये लहसुन बच्चों, रेड मिर्च बच्चों, काली मिर्च, नमक, चार चम्मच मैदा बच्चों, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, 3 बच्चों, 4 बच्चों, कॉर्नफ्लावर बच्चों 2 चम्मच, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसको आप ग्राइंड करना है बच्चों। 2 चम्मच पानी बच्चों, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इसको ग्राइंड करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये बच्चों ग्राइंड हो गया। इसको ज़्यादा ग्राइंड नहीं करना, नॉर्मल सा ग्राइंड कर देना। ये आप इसके बाल बनाने हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये डोंगे में डाल के, तो ये इसको गूंदा है मैंने। इसको जो अगर ढीला हो जाए ना बंद गोभी तो और मैदा थोड़ा सा डालना। अब इसके बाल बनाने हैं, फिर इसको फ्राई कर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बाल बना दिए बच्चों, अब इसको फ्राई करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, लहसुन मिर्च डालने देते हैं। प्याज, सोया सॉस, 1 चम्मच सोया सॉस, एक चम्मच चिली सॉस,
चम्मच सिरका बच्चों। शिमला मिर्च, केचप और प्याज बच्चों। एक चम्मच कॉर्नफ्लावर बच्चों। हाँ पत्ते पानी में घोल के ये मसाला बन गया बच्चों। अब मैं इनमें टिक्कियाँ डाल दी। घोल जो है बंद गोभी की घोल